ਦਰਵਾజా ਬੰਦ ਹੈ ਮੈਂ ਬੈਠਿਆ ਹਾਂ ਯੂ ਆਰ ਟ੍ਰਾਈ ਟੂ ਬ੍ਰੇਕ ਓਪਨ ਮਾਈ ਡੋਰ ਜਾਵਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਜੇ ਕੁਝ ਪਲਾਨਟ ਕੀਤਾ ਕੀ ਕੀਤਾ ਇਹ ਤਾਂ ਸਮਾਂ ਦੱਸੂਗਾ ਇਹਨੂੰ ਪਸ਼ਾਬ ਕਰਨ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣ ਆਏ ਸੀ अगर पुलिस के पास विजिलेंस के पास कोई कंप्लेंट होगी तो उसी हिसाब से कार्रवाई जो है हुई होगी और आगे भी उसी हिसाब से होगी अगर वो बेगुना है कुछ गलत नहीं किया या हुआ तो किसी को भी फिक्र करने की जरूरत नहीं है अगर कुछ किया है तो डेफिनेटली फिर कानून अपने हिसाब से काम करेगा चलिए आरोप आरोप प्रत्यारोप तो लगना पॉलिटिक्स में आम बात है वो तो उनका काम ही शुरू से यही है सो so, मैं आपको बड़े विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि पंजाब सरकार किसी पॉलिटिकल विंडेटा में या विच हंटिंग के मुताबिक काम नहीं करती वो कानून के मुताबिक काम करती देखिए पंजाब में युद्ध नशे के विरुद्ध एक बहुत बड़ी मुहिम जो है वो शुरू करी गई है जब पंजाब में अकाली दल और बीजेपी का राज था जब कांग्रेस पार्टी का राज था तब पंजाब में खूब इन लोगों ने नशा बेचा और पंजाब के नौजवान को पंजाब के युवा को नशे में धकेलने का काम किया पंजाब के लोगों को नशेडी बनाने का काम किया उसके खिलाफ एक जंग जो है वो आम आदमी पार्टी की सरकार लड़ रही है कानून से बड़ा कोई नहीं होता कोई भी व्यक्ति जो नशे के काम में लगा हुआ था किसी भी समय में लगा हुआ था छोटा है बड़ा है किसी भी अहदे पे रहा है किसी भी पोस्ट पे रहा है उसके खिलाफ कार्रवाई होगी जो भी इस काम में लगा हुआ है तो हम बिल्कुल पंजाब में नशा खत्म करके रहेंगे अमृतसर में नौ जगह और पूरे पंजाब में पच्चीस जगह पे रेड किया जिसमें मिजीठिया जी भी बीत ਤੋ ਦੇਖਿਓ ਜੇ ਜੋ ਡਰੱਗ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਜਦ ਬੀਜੇਪੀ ਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਤਬ ਕਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਆ ਥਾ ਉਹਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਕਈ ਗੱਤ ਤਸਕਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਗਫਤਾਦ ਹੋਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਜੀਠੀਆ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦੀ ਪਰ ਬੀਜੇਪੀ ਕਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੈਪਟਨ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ उसके बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह जी जब पंजाब में चोन लड़ने के लिए आए तो उन्होंने हाथ में गुटका साफ के बोला था कि मैं नशा तस्करों को और ड्रग वालों को सबको अंदर डाल दूंगा उन्होंने कुछ नहीं किया और पांच साल ये तमाशा चलता रहा आपके मीडिया चैनलों में न्यूज पेपरों में जे चाचा भतीजे की सरकार है मजीठिया जी उनको चाचा बोलते थे तो हमने तो वही वादा किया था पंजाब के लोगों के साथ कि हम करेंगे ड्रग वालों के खिलाफ कार्रवाई जैसे हमने जोध नशों के विरोध शुरू किया था उसका मतलब यह है सर उसमें कोई भी आदमी है कोई बड़े छोटे का सवाल नहीं है कोई भी हो कोई भी किसी पद में हो किसी पार्टी में हो किसी सरकारी औहदे पे हो कोई आम आदमी हो सर उसको माफ नहीं करेंगे जिन्होंने पंजाब के हजारों लाखों नौजवानों को इस नशे की दल दल में दखा और मौत के मुंह में डाला आ, वैसे तो सभी लोग देख रहे हैं टीवी के ऊपर सुबह से लेकर अब तक आ, जो भी डेवलपमेंट है वो लोग देख रहे हैं सुन रहे हैं सो बेसिकली पंजाब के अंदर ड्रग्स को लेकर मान साहब की सरकार का आ, जो जोध नशों के विरुद्ध अभियान चल रहा है सो पंजाब के अंदर जो त्रासी रही है पंजाब की, की जब काली बीजेपी की गवर्नमेंट थी दस वर्ष उनका जो कार्यकाल था सो उनके कार्यकाल में ही पंजाब के अंदर चिट्टे का नाम लोगों ने सुना सो उस सरकार में जो सबसे बदनाम चेहरा था वो विक्रमजीत सिंह मजिठिया था जी आम लोग चर्चा करते थे और ज्यादा इस पे मोहर तब लगी जब डीएसपी बोला को गिरफ्तार किया गया तो उन लोगों ने नाम लिए हमारे असल लीडर हैं सो इन्हीं के घरों में वो लोग दे सकते रहे या भोजन करते रहे या जो नशा तस्कर थे बड़े बड़े सो so, करोड़ों करोड़ों अरबों रुपए की जो लेन देन है जो प्रॉपर्टी है इनकी सरकारों के दौरान इनके मंत्रियों ने बनाई तो बेसिकली बात यह है कि पंजाब के अंदर मतलब पंजाब के युवाओं को जिनके हाथों में बुक होनी चाहिए जे शिव बटालवी का पंजाब है जे गुरुओं का पंजाब है जहां सुबह शाम लोग गुरबानी का उच्चारण करते हैं उससे दिशा लेते हैं तो जब जे दस वर्षों का कार्यकाल काली भाजपा सरकार ने किया इसके कार्यकाल के दौरान खास तौर पर जो मजीठिया है इनकी गाड़ियों में नशा आता जाता रहता था बेरोक टोक पंजाब में नशा आया जे बच्चा बच्चा पंजाब का जानता है सो मैं ये कहना चाहता हूं कि आज पंजाब के अंदर वो परिवार वो लोग जिनके बच्चे इस ड्रग्स की वजह से दुनिया से चले गए जिन्होंने अपना जीवन नहीं देखा जिनके परिवार आज भी उस त्रासदी से गुजर रहे हैं आज वो लोग दुआएं दे रहे हैं जो पंजाब के इतिहास के अंदर सबसे खूबसूरत दिन के तौर पर जाना जाएगा